ਇਸ ਦਾ ਦੋਸਤੋ ਮੈਂ ਹਾ ਸ਼ੋਕ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਪਠਾਨਕੋਟ ਮੀਡੀਆ ਦੋਸਤੋ ਮਲਕਪੁਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੜੇ ਆ ਜਿੱਥੇ ਇੱਕ ਮੁਸਲਮ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਮੰਚ Rajasthan ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਯਾਤਰਾ ਕੱਢੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਵੱਲ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਅੰਤਕ ਮੁਕਤ ਦੰਗਾ ਮੁਕਤ ਨਫਰਤ ਮੁਕਤ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਪਹਿਲਗਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹਮਲਾ ਆਇਆ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਯਾਤਰਾ ਕੱਢੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਮੁਸਲਮ ਭਾਈਚਾਰੇ ਵੱਲੋਂ ਕਾਫੀ ਰੋਸ਼ ਹੈਗਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦੇ ਸਕਦੇ ਇੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਵੀ ਕੁਝ ਮੁਸਲਮ ਪਾਈਚਾਰੇ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਇਹੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਕਰਮ ਮਾਨਤਿਕਵਾਦੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਬਹੁਤ ਨਿੰਦਣਿਆ ਸੀਗਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੂੰਹ ਤੋੜ ਜਵਾਬ ਦੇਣ ਦੀ ਲੋੜ ਸੀਗੀ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਗਿਆ ਆ ਗੱਲਬਾਤ ਸੁਣਾਣਾ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਕੀ ਰੋਸ਼ ਸੀਗਾ ਤਾਂ ਕਿਉਂ ਯਾਤਰਾ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਤਦ ਤੱਕ ਬਣੇ ਰਹੋ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਤੇ ਦੇਖਦੇ ਰਹੋ ਪਠਾਨਕੋਟ ਮੀਡੀਆ यात्रा निकाली है क्या मकसद है उसके अंदर देखिए पहलगाम के अंदर जो दरिंदगी के साथ जो किया गया है हिंदुस्तानियों के साथ उससे पूरा हिंदुस्तानी नहीं बल्कि पूरी दुनिया स्तब्ध है कि कितनी बदतमीजी से किस तरीके से अपने उसके धर्म को करते हुए उनको नाम पूछते हुए जो किया है उससे पूरी दुनिया के अंदर खलबली मचे कि आतंकवाद की ये इंतहा है इसलिए इसका जवाब देना बहुत ज़रूरी है 140 करोड़ जो हिंदुस्तानी थे उन्होंने प्रधानमंत्री से बार बार अपील की हर तरह से अपील की कि इस वक्त इनको जवाब देना बहुत ज़रूरी है और मैं धन्यवाद देना चाहूँगा हिंदुस्तान की जनता की तरफ से कि हमारे प्रधानमंत्री जी ने मुल जवाब पाकिस्तान को दिया और दे रहे हैं हमें उम्मीद है इनको जो सबक है वो इस वक्त सीखने को इसलिए आएगा कि बहुत जल्दी इसमें हमें जो पी के है वो भी हिंदुस्तान के अंदर मिलने के बहुत पगार बहुत नज़दीक है तो ये जो यात्रा ही है हमारे मुस्लिम राष्ट्रीय मंच की जो पूरे देश की एक टीम निकली हुई है ये हमारे दिल्ली से हमारे जो मार्गदर्शक है सम्मान्य इंद्रेश कुमार जी उन्होंने झंडी दिखाकर इस यात्रा को इसी उम्मीद के साथ की है कि वहाँ पहलगाम तक जाएँ तो रस्ते रस्ते के अंदर बैठ के करके कार्यक्रम करके और इस बात की खुशी जाहिर करें कि हिंदुस्तान की जो हमारी सेना है वो बड़ी जिंदा जिली के साथ बड़ी मर्दानगी के साथ बड़ी परिस्थिति के साथ जो पाकिस्तान पर अटैक कर रही है बहुत जल्दी पाकिस्तान दुनिया के नक्शे से मिटने वाला ऐसा हमारी सेना महसूस करा रही है और इस पर गर्व महसूस करते हैं हम कि हमारी सेना इस तरीके से जिंदा दिल्ली के साथ आगे बढ़ रही है कहते हैं कल युद्ध पर समझौता हुआ था लेकिन उसके बावजूद फिर कहते हैं उल्लंघन किया गया पाकिस्तान की ओर से क्या कहना चाहिए विनाश काले विपरीत बुद्धि उसके पास कुछ भी नहीं है खाली डब्बा है जो बंद था जो बज रहा था लेकिन उसमें एक भ्रम था कि बंद है वो दब, वो डब्बा उन्होंने खोल दिया इसको जो अपने जो सीज़ फायर को उन्होंने जो खत्म करके वापस बदतमीजी जो करिए तो ये मैं समझता हूँ हिंदुस्तान के उसमें इसलिए कि हिंदुस्तान फिर से उसके जवाब दे के उसको मुँह तोड़ जवाब देगा ये जिस तरीके से उन्होंने आतंकवाद में इंतहा कर दी थी वही इन्होंने इसमें बदतमीज़ी करके उन्होंने अपने आपके पैर पे कुलाड़ी मारी है मैं समझता हूँ ये कुड़ी उनको इतनी भारी पड़ेगी कि वो समझ भी सोच भी नहीं पाएगा दूसरे जो आका उनको इशारा कर रहे हैं इस तरीके करने के लिए आका बैठे रह जाएंगे पाकिस्तान नस्तो नाबूद हो जाएगा मोहम्मद शफी चेची मुस्लिम राष्ट्रीय मन संयोजक पंजाब आज जी यात्रा दिल्ली तो पठानकोट पहुँची है मैं उसका तय दिल तो धन्यवाद करता हूँ और मैं सब तो पहले ਮੇਰੇ ਪਡੇ ਭਾਈ ਅਫੂ ਨਖਰੀ ਚੇਅਰਮੈਨ ਰਾਜਸਥਾਨ ਬਕਰ ਬੋਰਡ ਮੈਂ ਉਸ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿੰਨੀ ਟੀਮ ਆਈ ਹੈ ਕਿਥੇ ਪਠਾਨਪੋੜ ਧਰਤੀ ਤੇ ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਤਹਿ ਦਿਲ ਤੇ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਹਾਂ